हे व्हाट्सअप गाइस, अश्विन हियर। और आज की इस वीडियो में यार हम बात करने वाले हैं एक 60,000 रुपीज़ के गेमिंग पीसी बिल्ड के बारे में। तो यार ये जो गेमिंग पीसी बिल्ड है यार, ये AMD के Ryzen 3 1300X के ऊपर बेस्ड होने वाला है। एंड यार इससे पहले कि तुम यार मुझे गाली देना शुरू हो जाओ कि भाई तो सिर्फ AMD के ऊपर बिल्ड क्यों बना रहा है, तो यार इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न ये था कि एक तो जिस टाइम में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इस टाइम पे इंटेल के प्रोसेसर्स और इसके जो कंपैटिबल मदरबोर्ड्स हैं उसके दाम यार काफ़ी बड़े हुए हैं। मतलब वैसे आसमानों को नहीं छूने, लेकिन यार नॉर्मल से ज़्यादा बड़े हुए हैं। मतलब यार यहाँ पे जस्ट तुम G40 और 60 की बात कर लो तो उस तक के दाम इस टाइम पे बढ़े हुए हैं। तो हम तो i3 की बात भी नहीं कर सकते। एंड ऊपर से यार AMD का मतलब बिल्ड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यार एक तो AMD के ना इस टाइम पे आपको बहुत बेहतरीन अपग्रेडेबिलिटीज़ के ऑप्शन देता है। तो ये पूरी तरह से फ्यूचर प्रूफ बिल्ड होने वाला है। एंड अगर आप यह चाहते हो इसमें बहुत मतलब वीडियो एडिटिंग करना गेमिंग के साथ साथ ही मतलब कंटेंट क्रिएशन का जितना भी काम है वो करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली इसमें बहुत बेहतर तरीके से कर सकते हो। एंड यार इस पीसी बिल्ड में यार तुम आराम से मोस्टली हर नए AAA टाइटल को 60 to 70 FPS में भी हाई सेटिंग्स में बड़े प्यार से खेल सकते हो। एंड अगर यार तुम प्लान कर रहे हो एक नया पीसी बिल्ड करने की 2018 के एंड में या फिर 2019 की शुरुआत में, जो तुम्हें यार फ्यूचर में भी काफ़ी अच्छी गेमिंग करा दे और बेहतरीन अपग्रेडेबिलिटीज़ का ऑप्शन दे और बेहतरीन तुम इसमें यार कंटेंट क्रिएशन का काम भी कर सको, तो यार ये बिल्ड तुम्हारे लिए है। इसे डेफिनेटली देखो। और ऊपर से यार एक जो बात मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, इसमें जो मैंने पार्ट्स सेलेक्ट किए हैं वो मैंने उसके प्राइसिंग मैंने MD कंप्यूटर और Amazon दोनों से मिला के करे हैं। मेरे को जहाँ पे सस्ते लगे मैंने वहाँ से उसके पार्ट्स के दाम देखे। अगर तुम यार ऑफलाइन बाय कर सकते हो डेफिनेटली यार तुम ऑफलाइन लो। मैं तो डेफिनेटली रिकमेंड करता हूँ यार ऑफलाइन लो, बाद में तुम ऑनलाइन ट्राई करो। अगर तुम दिल्ली में रहते हो तो यार डेफिनेटली तुम नेहरू प्लेस में यार जाकर ट्राई कर सकते हो, और मुंबई में रहते हो तो लेमिंगटन रोड में ट्राई कर सकते हो। यार तुम्हें देखना है बस अपने एरिया के जो सबसे फेमस कंप्यूटर मार्केट है वहाँ पे जाकर तुम्हें ट्राई करना है, तुम्हें सारे पार्ट्स एकदम सस्ते में मिल जाएंगे। बट पहले यार तुम्हें सिर्फ ऑफलाइन ही लेना, नहीं मिलते तब जाके तुम ऑनलाइन आना। एंड यार सारे लिंक्स मैं तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में दे ही दूंगा। एंड यार बिना टाइम बात करें चलो यार इस बिल्ड को शुरू करते हैं। तो यार आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर दो और इस बेल आइकन को दबा दो ताकि यार आप ऐसी पीसी बिल्ड की वीडियो सबसे पहले देख पाओ। तो यार जैसा मैंने बता ही दिया, हम यहाँ पे जो प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं वो है Ryzen 3 1300X। यार मैंने यहाँ पे Ryzen 3 2200G इसलिए यूज़ नहीं करा क्योंकि यार एक तो वो थोड़ा महंगा पड़ता है इससे। 4 कोर 4 थ्रेड मतलब 4 कोर का प्रोसेसर वो भी है, बट वो इससे महंगा पड़ता है क्योंकि उसमें एक डेडिकेटेड बेहतरीन GPU है जिसका हम इस्तेमाल यहाँ पे नहीं करने वाले। यहाँ पे हम एक डेडिकेटेड GPU यूज़ करने वाले हैं, जो जिसके कारण मेरे को लगता है कि उसके अंदर जो डेडिकेटेड GPU आपको 2200 GB मिलते हैं वो बर्बाद हो जाएगा। यानी यार यहाँ पे मैंने Ryzen 3 1200 इसलिए लिया क्योंकि यार जो Ryzen 3 1300X है उसकी क्लॉक स्पीड और बूस्ट स्पीड में काफ़ी फ़र्क था। यानी मेरे को ज़्यादा बेटर ये लगा क्योंकि इसका कूलर भी अच्छा है। तो यार Ryzen 3 1300X या तुम्हें आराम से 7000 रुपीज़ का MD कंप्यूटर से मिल जाएगा। ऑफलाइन ट्राई करो तुम्हें 6500 से कम में ही मिल जाएगा अराउंड, मतलब तुम्हें 7000 के अंदर ही मिल जाएगा Ryzen 3 1300X। 4 कोर 4 थ्रेड का प्रोसेसर है यहाँ पे भाई। 4 कोर 4 थ्रेड हैं पूरे, मतलब यार यहाँ पे 2 कोर 2 थ्रेड का इस्तेमाल नहीं करा, जो काफ़ी अच्छी बात है। तुम्हें 4 सॉलिड कोर्स मिलते हैं तो तुम डेफिनेटली इसमें यार बेहतरीन गेमिंग तो कर ही सकते हो, कंटेंट क्रिएशन का काम भी अच्छे से कर सकते हो यार। और AMD के सेंसर टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करता है ये जो इसमें फीचर्स हैं मैं आपको बता रहा हूँ। और इसमें जो आपको कूलर मिलता है वो है Wraith स्टेल्थ कूलर, जो इसका स्टॉक कूलर है। AMD के कुछ कूलर्स में मतलब वैराइटीज़ में एक ये कूलर है Wraith स्टेल्थ कूलर, जो एक बहुत बेहतरीन कूलर है। मतलब पता नहीं यार AMD अपने कूलर्स में ऐसा क्या करता है जो इंटेल के स्टॉक कूलर से ज़्यादा बेटर काम कर देता है। AMD के स्टॉक कूलर तुम्हें यार कोई थर्ड पार्टी कूलर लेने की जरूरत नहीं है, काफ़ी बेहतरीन कूलर है। एंड यार इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें यार जैसा मैंने बताई दी 4 कोर 4 थ्रेड तुम्हें मिल जाते हैं। बेस क्लॉक है इस प्रोसेसर की 3.5 GHz। मैक्स टर्बो क्लॉक स्पीड तुम्हें मिल जाती है 3.7 GHz। काफ़ी बेहतरीन स्पीड है, चाहो तो ओवरक्लॉक करने का ट्राई कर सकते हो। इसमें 8 MB के लेवल 3 की कैच मिल जाती है और ये जो प्रोसेसर है ये पूरी तरह से अनलॉक्ड है, सो थम्स अप फॉर दैट। और 40 नैनोमीटर के स्ट्रक्चर पे बना हुआ है ये। PCIe 3.0 एक्सप्रेस वर्जन इसका है। एंड 65 वॉट्स की TDP तुम्हें मिल जाती है। ड्यूअल चैनल मेमोरी को सपोर्ट करता है। काफ़ी बेहतरीन प्रोसेसर, 3 साल की वारंटी के साथ आता है। 7000 में तुम्हें आराम से अवेलेबल होगा। एंड तुम्हें यार शक नहीं होना चाहिए, काफ़ी बेहतरीन प्रोसेसर है। एंड इस पर गेमिंग करना यार तुम्हें कतई आग लगा देगा। तो यार ये तो था हमारा प्रोसेसर। अब यार इसके कंपैटिबल मदरबोर्ड की बात करें तो हमने यहाँ पे मदरबोर्ड में सेलेक्ट किया है MSI का B450A Pro मदरबोर्ड। 9300 रुपये में यार अवेलेबल है ये MD कंप्यूटर्स में। तुम यार बता ही दिया मैंने, ऑफलाइन ट्राई कर सकते हो। एक नंबर का B450 मदरबोर्ड है ये।
अपने प्राइस में यार मेरे हिसाब से बहुत कतई आग लगाने वाला मदरबोर्ड है। सारे राइजन के प्रोसेसर तो सपोर्ट करता है, AM4 सॉकेट के साथ आता है, सपोर्ट करता है DDR4 की रैम, इसमें आ रहा आपको ऑडियो बूस्ट टेक्नोलॉजी एंड यार वही सारे जो एक स्टैंडर्ड गेमिंग मदरबोर्ड में तुम्हें सारे मतलब बेसिक और एडवांस फीचर्स चाहिए वो सब तुम्हें मिल जाएंगे। जैसा बता दिया B450 मदरबोर्ड का चिपसेट है इसका। 4 DDR4 के रैम स्लॉट मिल रहे थे, 4। यहाँ पर हम 1 या 2 की बात नहीं कर रहे, 4 रैम स्लॉट मिला है जो हमारे हिसाब से ना टोटली ओवर किल है। मतलब यार तुम कल को ना इसमें रैम भी भरते हो ना तो बस मतलब यार तुम्हारी सारी ज़रूरतों को पूरा कर देगा। 64 GB तक तुम मैक्सिमम रैम इसमें यूज़ कर सकते हो। स्लॉट्स की बात करें तो यार तुम्हें एक PCI 3.0 का स्लॉट मिल जाता है, एक PCI 2.0 का स्लॉट मिल जाता है और 4 PCI 2.0x1 स्लॉट्स मिल जाते हैं इसमें तुम्हें यार। और जो अगर डिस्प्लेस की बात करें तो यार एक VGA पोर्ट, एक HDMI पोर्ट और एक HDMI पोर्ट मिल जाता है। मैक्सिमम रेजोल्यूशन 4K है इसमें एंड मल्टी GPU या डेफिनेटली सपोर्ट करता है। अगर तुम AMD का क्रॉसफायर यूज़ करते हो तो यू कैन यूज़ दिस ऑन दिस। 4 SATA 6 GB पर सेकेंड वाले पोर्ट्स मिल जाते तो यार अगर तुम्हें स्टोरेज कतई बढ़ानी है तो डेफिनेटली तुम यार इसे मतलब यार यूज़ कर सकते हो। एंड यार वही सारे मैंने बता ही दिया स्टैंडर्ड गेमिंग मदरबोर्ड के जितने फीचर्स सब मिल जाते हैं। RAID 0 RAID 1 SATA स्टोरेज डिवाइस को सपोर्ट करता है ये। एंड IO की बात करें तो 2 USB 3.1 जनरेशन 2 के सपोर्ट में मतलब यार पोर्ट मिल जाते हैं तुम्हें, जो कि मेरे हिसाब से एकदम मतलब मस्त है यार। जनरेशन 2 के सपोर्ट 3.1 के जो मतलब समझ लो यार कतई आग लगा देता है। एंड 2 USB 3.1 जनरेशन 1 के भी स्लॉट्स मिल जाते हैं एंड 6 USB 2.0 के पोर्ट्स मिल जाते हैं, जो कि इनकी वेबसाइट से मेंशन किया गया कि ये हाई स्पीड USB पोर्ट्स हैं, जो कि हो सकता है यार। मतलब यार तुम्हें IO की बात करें तो तुम्हें किसी तरीके से कमी नहीं होने वाली, बहुत बेहतरीन IO मिल जाती है इसमें। एंड अगर तुम AMD का CPU यूज़ करें तो 2 USB 3.1 जनरेशन 1 के सुपर स्पीड USB पोर्ट मिल जाते हैं तुम्हें बैक पैनल में। ऑडियो की बात करें तो 7.1 चैनल हाई डेफिनेशन ऑडियो सपोर्ट करता है। एंड बाकी यार वही है, बेहतरीन सा मदरबोर्ड है, कमाल कर देगा। तुम आसानी से बायोस फ्लैश कर सकते हो। अगर तुम फ्यूचर में कल को नया कोई प्रोसेसर लगाते हो तो यार तुम वो तक लगा सकते हो। बायोस फ्लैश करना बहुत आसान काम है, 9,300 रुपये में आराम से अवेलेबल हो जाता है ये ऑफलाइन ऑनलाइन जहाँ भी यार तुम ट्राई करो एक बार, मज़ा आएगा इस प्रोसेसर के साथ इस मदरबोर्ड में। अब यार बात आ गई है यहाँ पे अपनी रैम की। तो यार रैम तो यार देखो तुम DDR4 की कतई कोई भी रैम ले लो, सारी बेहतरीन है। पर यार मैंने यहाँ पे जो रैम ली है वो G स्किल की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की 8 GB रैम स्टिक। अब यार मुझे पता है जो मतलब जो अगर तुम आगे तक PC बिल्ड देखोगे तो तुम बोलोगे यार 8 GB की स्टिक तुमने बहुत कम ली है, पर इसके पीछे रीज़न था यार ये अपने बजट में आ रही थी, बहुत मतलब बेहतरीन तरीके से अपने बजट में आ रही थी। एंड यार मेरे को कॉर्सेर वेंजेंस लेनी नहीं थी क्योंकि यार बंदे कंप्लेंट कर रही थी कि वेंजेंस AMD के प्रोसेसर के साथ ढंग से कंपैटिबल नहीं हो रहा। मतलब यार बंदों के एक्सपीरियंस भी मैंने कहा कि चलो रिपजॉस काफ़ी बेटर काम कर देती है। तो यार रिपजॉस G स्किल रिपजॉस 8 GB की स्टिक है DDR4 की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की। तो 3200 मेगाहर्ट्ज़ से यार मेरे हिसाब से बहुत है, तुम्हें ओवरक्लॉक करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। रैम को 6800 रुपीज़ के अंदर ही आपको अवेलेबल हो जाती है आराम से। पर यार यहाँ पे बताना चाहूँगा अगर तुम्हारा यार बजट थोड़ा हिल सकता है ना तो डेफिनेटली यार तुम 16 GB की तरफ जाओ। मतलब 16 GB ना और तगड़ा फ्यूचर प्रूफ होने वाला है। बट यार अभी के लिए गेमिंग के लिए तो यार 8 GB इनफ है, बट अगर तुम जा सकते हो तो डेफिनेटली 16 GB पे जाओ। एंड यार अब बात कर लेते हैं यहाँ पे पावर सप्लाई की। तो पावर सप्लाई में यार हमने यूज़ किया कॉर्सेर का VS550 वाट की पावर सप्लाई है। आपको 3300 रुपये के आसपास में ये अवेलेबल हो जाएगी, 5 साल की वारंटी के साथ आती है। एंड यार 550 वाट्स की पावर सप्लाई है, इसमें कुछ खास कंप्लेंट नहीं है, बेसिक पावर सप्लाई है। अगर यार तुम चाहो तो कुछ डेफिनेटली 550 वाट से यार ऊपर ही जाओ, अगर तुम अफोर्ड कर सकते हो डेफिनेटली यार 550 वाट से ऊपर जाओ। 550 से नीचे जाना मेरे हिसाब से पागलबंदी होगी, क्योंकि मतलब प्रॉपरली पूरे सिस्टम को पावर कर नहीं पाएगा ये। एंड वैसे काफ़ी अच्छा पावर सप्लाई है, इसके ऊपर यार कोई कंप्लेंट आई नहीं है कुछ खास वाली। बट अगर तुम चाहते हो कुछ महंगा लेना तो यार डेफिनेटली तुम मास्टर वॉट की सीरीज़ ले सकते हो, बहुत बेहतरीन सीरीज़ है। पर अभी कल हम जो पावर सप्लाई लेने हैं यार 550 वाट की कॉर्सेर VS550 पूरे बिल्ड के लिए हमारे लिए बहुत है। अगर यार तुम चाहते हो फ्यूचर में कि तुम मतलब GTX 1080 या 102080 कुछ ऐसे यार कुछ भी लगाओ तुम, तो यार उसके लिए तुम डेफिनेटली 550 वाट से ज़्यादा की लेना। बट अभी के लिए जो हम ग्राफिक कार्ड भी लगाने वाले हैं ना उसके साथ 550 वाट यार मेरे ख्याल बहुत है। एंड यार अब बात कर लेते हैं अपने हार्ड डिस्क की।
तो स्टोरेज के लिए हमने हार्ड डिस्क यूज़ करी है WD की ब्लू 1 TB Caviar 7200 RPM की हार्ड ड्राइव। 3200 रुपये के अंदर आपको यार अवेलेबल है ये, ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं भी ट्राई कर लो। बेहतरीन हार्ड ड्राइव, आपकी फेवरेट, हमारी फेवरेट, सबकी फेवरेट WD ब्लू। यार इसके साथ कोई कंप्लेंट नहीं है। डेटा स्टोरेज के लिए 1 TB हमने यूज़ करी है। एंड यार मतलब यार HDD पे पूरी तरह से निर्भर होना मेरे ख्याल से एक अच्छी चीज़ नहीं है। तो यार मैं डेफिनेटली रिकमेंड करता हूँ यहाँ पे एक SSD। तो यार SSD भी मैंने इस बजट में ठूस ही ली, इस बजट में SSD ठूस रही थी तो मैंने ठूस दी। आप यार SSD तो एक ऐसी चीज़ है मेरे ख्याल से आपको लेनी ही चाहिए, चाहे उसमें गेम डले ना डले। विंडोज़ डलेगी, बहुत स्नैपी रहेगी, बहुत फास्ट रहेगी विंडोज़। एंड अगर तुम चाहते हो तो यार डेफिनेटली तुम बड़े साइज़ की SSD भी ले सकते हो। पर यार हमने जो यहाँ पे SSD लिया वो है किंगस्टन की A400 120 GB की SSD। से विंडोज़ इंस्टॉल करनी है, चाहो तो छोटी मोटी 2-4 गेम्स भी इंस्टॉल कर सकते हो। 120 GB की SSD है, 2000 रुपये के अंदर इस टाइम पे मिल रही है। जिस टाइम मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, इस समय 2000 रुपये की वीडियो इसके अंदर ही मिल रही है SSD वाली। बहुत बेहतरीन SSD है, तुम कोई सी भी ले सकते हो, तुम्हारी मर्ज़ी है। बट ये SSD कमाल की है एंड आपको 2000 के अंदर मिल जाती है। मतलब यार बेहतरीन SSD है, तुम इसे डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। अब यहाँ पे यार हमारे मोस्टली जो पार्ट्स हैं वो होते हैं ख़त्म। अब यार देखो, मैं इससे पहले ग्राफिक कार्ड बताऊँ तो मैं एक चीज़ यहाँ पे करेक्ट वाली बताना चाहता हूँ कि ये जो हम प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं ना, इसमें कोई इंटीग्रेटेड GPU नहीं है। तो मतलब अगर यार तुम सोचते हो कि भाई कि मैं पहले PC बिल्ड कर लूँ देन उसमें ग्राफिक कार्ड ऐड करूँगा, तो ये यार कभी कभी पॉसिबल नहीं हो, क्योंकि यार उसमें कोई इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड नहीं है। हम यहाँ पे 2200G या फिर कोई भी ऐसा प्रोसेसर यूज़ नहीं कर रहे जिसमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड। तो वो जो प्रोसेसर है वो पूरी तरह से सिर्फ एक प्रोसेसर है, उसमें कोई तुम्हें यार ग्राफिक कार्ड मतलब ग्राफिक्स नहीं मिलते जिससे तुम डिस्प्ले ले सको। तो यार तुम्हें ये बात ध्यान में रखनी पड़ेगी, अगर तुम्हें डिस्प्ले चाहिए, मतलब तुम्हें डिस्प्ले लेनी है, तो तुम्हें डेफिनेटली एक ग्राफिक कार्ड लगाना पड़ेगा। बिना ग्राफिक कार्ड के वो किसी काम नहीं आने वाली। तो यार ये एक चीज़ थी जो मुझे बतानी थी तुम लोगों को, ज़रूरी वाली। एंड एक जो चीज़ और बतानी थी कि जैसे मैंने स्टोरेज की बात पीछे कर ली, जो हमारा मतलब जो मदरबोर्ड है इसमें तुम्हें यार M.2 के स्लॉट्स मिलते हैं। तो यार अगर तुम चाहो तो इसमें M.2 वाली SSDs लगा सकते हो, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। क्योंकि यार ये ऐसी चीज़ थी ना जो बंदे सोचते हैं कि बताया नहीं भाई तूने, तो यार तुम्हें मिल जाते हैं M.2 के स्लॉट्स, तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। एंड मतलब एक स्लॉट है उसमें M.2 का, तुम चाहो तो M.2 की स्टोरेज डिवाइस लगा सकते हो। एंड अब यार बात कर लेते हैं अपने ग्राफिक कार्ड की। मैंने बताई दिया बिना ग्राफिक्स के तुम डिस्प्ले नहीं ले पाओगे, तुम्हें डेफिनेटली यार तुम्हें एक ग्राफिक कार्ड लगाना ही पड़ेगा। मैंने साफ बता दिया, कल को कोई दिक्कत होती है मेरे को पकड़ना भाई गला कि मैंने बताया नहीं था, डेफिनेटली तुम्हें लगाना पड़ेगा। तो यार हमने यहाँ पे ग्राफिक कार्ड के लिए यूज़ किया है Zotac का GTX 1060 6GB वाला वर्जन। एकदम ओवरकिल ग्राफिक कार्ड है, प्राइस टू परफॉर्मेंस आग लगा देगा, तबाही मचा देगा तुम्हारे PC में। ये Ryzen 3 1300X प्लस GTX 1060 6GB आग लगा देगा, आग। 24,000 से 25,000 के बीच में ये ईजिली कहीं पे भी अवेलेबल है, कहीं पे भी। ये एक ऐसा ग्राफिक कार्ड है ना जिसके ऊपर शक करना बेकार बात है। मैं यहाँ पे बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता कि तुम 1050 लो या 1050 Ti लो। 1050 Ti और GTX 1060 ज़मीन आसमान का फ़र्क है भाई। GTX 1060 यार जब तक तुम्हारे पास रहेगा ना कतई पावरफुल रहेगा। 1050 Ti एंट्री लेवल का ग्राफिक कार्ड है, उतना यार तुम्हें तबाही नहीं मचाने वाला जितना 1060 मचाने वाला है। एंड 6GB वाला वर्जन है तो यार वैसे ही फ्यूचर प्रूफ है। मैंने तुम्हें बताया यार 8GB की रैम मैंने ली है, बट जो मदरबोर्ड पे हैं वो तुम्हें 4 स्लॉट्स मिल जाते हैं, तो तुम 64GB तक जा सकते हो। यहाँ पे 6GB वाला ग्राफिक कार्ड है। मैंने तुम्हें बताया यार अगर तुम्हारा बजट जा रहा है या फिर पूरे PC बिल्ड का बजट कम रहता है तो तुम अगर रैम अफोर्ड कर सकते हो तो 16GB जाओ, आग लगा देगा, तबाही मचा देगा। तो यार यहीं पे बताया मैंने GTX 1060 6GB वाला वर्जन ड्यूअल फैन एडिशन है एंड काफ़ी बेहतरीन GPU है। बिल्कुल मत जाना 1050 या 1050 Ti की तरफ। अगर तुम मतलब लंबे समय तक गेमिंग करना चाहते हो, मतलब फ्यूचर प्रूफ रखना चाहते हो, तो ये काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड है, एकदम बेहतरीन। और इसकी अगर थोड़ी सी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो PCIe Express 3.0 सपोर्ट करता है। बेस क्लॉक है यार GPU की 1556 मेगाहर्ट्ज़ और बूस्ट क्लॉक मिल जाती है 1771 मेगाहर्ट्ज़।
चाहो तो ओवरक्लॉक करना ट्राई कर सकते हो। मदरबोर्ड थोड़ा बहुत सपोर्ट करता है, बट यार तुम उस हाई लेवल तक यार मैं तो नहीं रिकमेंड करूँगा उठाने का। मेमोरी क्लॉक जो उसकी स्पीड है वो है 8000 मेगाहर्ट्ज़ तक। मेमोरी साइज मिल जाती है 6 GB, मैंने बता दिया। इंटरफेस मिल जाता है 192 बिट्स का। मेमोरी टाइप यार वही स्टैंडर्ड जो 2018 में चल रहा है, GDDR5 और DirectX 12 को सपोर्ट करता है, OpenGL 4.5 को सपोर्ट करता है। पोर्ट्स की बात कर ले यहाँ पे तो 3 डिस्प्ले पोर्ट्स 1.4 मिल जाते हैं, HDMI 2.0 पोर्ट मिल जाता है और DLDV पोर्ट मिल जाता है। तो यार मैंने पहले फिर से बता रहा हूँ, प्रोसेसर में कोई इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड नहीं है। डिस्प्ले लेना है तो तुम्हें ग्राफिक कार्ड की जरूरत पड़ेगी। एंड यार एक चीज़ और जो है यहाँ पे बताने वाली कि जो लोग थोड़ा ध्यान में रखते नहीं कि लोग करते क्या है, ग्राफिक कार्ड को मदरबोर्ड में लगाने के बाद मदरबोर्ड से डिस्प्ले लेते हैं, जो कि मेरे हिसाब से एक सही बात नहीं है। तुम्हें डिस्प्ले आएगा पर यार मेरे हिसाब से वो उतना बेटर नहीं रहेगा जितना तुम डिस्प्ले लो डायरेक्ट ग्राफिक कार्ड से। तो यार सीधा यार जाओ तुम ग्राफिक कार्ड से सीधा डिस्प्ले लो, बेहतरीन आएगा। कूलर इसमें मिल जाता है यार, वही ड्यूल फैन है, आईस्ट्रॉम कूलर जो इन्होंने मेंशन किया है। एंड सॉफ्टवेयर यार तुम्हें CD से मिल जाएंगे स्टैंडर्ड सी, पर यार मैं कहता हूँ कि ऑनलाइन लो। एंड यार इसमें तुम्हें 1280 कूडा कोर्स मिलते हैं, 1280 कूडा कोर्स मिल जाते हैं GPU के। SLI सपोर्ट करता है नहीं, मतलब ऐसा तो इन्होंने बोल रखा है SLI सपोर्ट नहीं करता बट आई एम नॉट श्योर। इसमें 5 साल की वारंटी मिल जाती है एंड 25,000 से 24,000 के बीच में तुम्हें ईजिली अवेलेबल है। अब यार देखो यहाँ पे ना हमारा PC होता है कंप्लीट, कुछ नहीं रखा। अब बचा है कैबिनेट की बात करें ना तो कैबिनेट यार तुम्हारा बजट जो भी जा रहा है ना, मतलब जितना भी बजट जा रहा है तो अपनी पसंद का कुछ भी कैबिनेट ले लो, मतलब कोई सा भी बड़ा कैबिनेट ले लो, सब बढ़िया काम कर देगा। पर यार यहाँ पे अब मेरी बात करो तो मैंने कैबिनेट के नाम पे लिया है वही अपना पुराना फेवरेट कॉर्सर कार्बाइड स्पेक्ट 1, बेहतरीन कैबिनेट यार, क्योंकि इसके पीछे भी रीजन्स हैं। ये कैबिनेट काफ़ी अच्छा सॉलिड कैबिनेट है, मिड टावर स्टील गेमिंग कैबिनेट है। एंड यार ऊपर से इसमें फ्रंट में डस्ट फिल्टर्स मिल जाते हैं, जो यार मेरे को लगता है थोड़ी अच्छी बात है। मतलब इंडिया में यार डस्टी इकलौती ऐसी चीज़ है जो सच में एग्जिस्ट करती है, और ऊपर से यार इसमें डस्ट फिल्टर मिल जाता है तो काफ़ी अच्छी बात है। पूरा PC बिल्ड करना इसमें बहुत अच्छा है, मतलब और ये इतना बढ़िया कैबिनेट है ना कि तुम इसमें मतलब सच्ची देख रहा हूँ, इसमें जितना PC मैंने बिल्ड किया ना तुम इसमें 1080 Ti तक लगा सकते हो, बड़े से बड़ा GPU, यानी वो भी इसमें बड़े प्यार से समाज आया, मतलब बेहतरीन कैबिनेट है। 3100 के अंदर में तुम्हें अवेलेबल होगा, ये अमेज़ॉन की बात कर रहा हूँ मैं, 3100 में तुम्हें अमेज़ॉन पे अवेलेबल होगा, तुम कहीं और चेक कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी है। एंड मैंने बता दिया यार फ्रंट में तुम्हें डस्ट फिल्टर मिल जाता है, 3.0 के फ्रंट IO मिल जाते हैं, तुम्हें 2 फ्रंट पोर्ट मिल जाता है USB 3.0 को, साइड टेम्पर ग्लास के साथ आता है, केबल राउटिंग की पूरी मतलब बेहतरीन वाली फैसिलिटी अवेलेबल है। एंड 2 साल की वारंटी के साथ आता है, बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी, सब कुछ बेहतर है इसमें। एंड यार यहाँ पे मैं एक बता दूँ, इसमें तुम मतलब 4 हार्ड ड्राइव्स तो तुम आराम से लगा सकते हो, उसमें तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आने वाली, बाकी जुगाड़ करो। एंड यार यहीं पे सारे पार्ट्स अपने होते हैं, पूरे बजट आ गया है 60,000 के अंदर, तुम बेहतरीन गेमिंग कर सकते हो इस PC में। अब मुझे पता है यार वीडियो ना कतई बहुत लंबी हो गई है, मतलब सही में बहुत लंबी हो गई है, पर यार क्या करूँ, पार्ट्स भी इतने सारे थे, सबको ढंग से इलैबोरेट करना था। अब यार मैं ना बात रही इसमें तो गेमिंग तुम कतई मतलब ज़माने के साथ तुम बहुत दमदार गेमिंग कर सकते हो। 60 FPS हर गेम में हाई सेटिंग से बड़े प्यार से ये क्रॉस कर देगा, इसकी गारंटी तो अपने पास है सारी गेम्स। और यार आजकल ट्रेंड चल रहा है PUBG का, तो समझ लो PUBG पे तो ये आग लगाने वाला है, मतलब सच्ची आग लगा देगा। अब बात आई बेंचमार्क्स की, तो बेंचमार्क्स तो यार इस वीडियो में आएंगे नहीं, अगली जो वीडियो आएगी वो यार इसी PC बिल्ड के बेंचमार्क्स की आएगी। तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और वो वीडियो देखनी है तो भाई चैनल सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करो, वैसे चैनल ग्रो नहीं हो रहा यार, तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब करो ना, सब्सक्राइब। एंड यार अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ डेफिनेटली यार लाइक करो इस वीडियो को, मोटिवेशन मिलता है यार बहुत वीडियोस बनाने का अगली। एंड शेयर करो यार अपने दोस्तों के साथ कि भाई बताओ से भी 60,000 के अंदर कतई कितना कमाल का PC बिल्ड हो सकता है, तो भाई शेयर करो। एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर दो, हमें जल्दी अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ाने हैं, चैनल ग्रो करना है, आग लगानी है हमें इस देश में। एंड यार मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। यानी हाँ यार सब्सक्राइब कर लेना अगर बेंचमार्क्स की वीडियो देखनी है, मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, पीस आउट।